we will solve the problem. Let us solve one problem. The energy of hydrogen atom, calculate the energy of hydrogen atom for n equals to 1 and n equals to 2. For n is equal to 1 and n is equal to 2, given E is equal to minus 2 pi square m z square e to the power of 4 upon 4 pi epsilon naught whole square n square x square. And we have also been given that E, that is charge on electron, is 1.602 into 10 raised to minus 19 coulombs. Epsilon naught is 8.854 into 10 raised to minus 12 coulomb square per joule per meter. H is 6.626 into 10 raised to minus 34 joule second, and mass of electron Me or M is given as 9.104 into 10 raised to minus 31 kilogram. And as it is a hydrogen atom, so Z will be equal to 1. So ye values is formula mein substitute karo and find it out. What is the value of energy for n is equal to 1, n is equal to 2. Formula is also given to you, so it makes the problem more easier. So, isme hamara variable n hai. So, n ko hum side mein rakhenge aur pehle ye baki ka jo hai, uska hum calculation karenge and then substitute the value of n and get the answers. So, this will be E will be equal to 1 upon n square minus 1 upon n square. Ye minus sign hai yahan par. So, minus 1 upon n square into 2. Pi square is 3.14 into 3.14 into m is 9.104 10 raised to minus 31 into 1 into 1. That square was e to the power of 4. So, there will be 1.602 term will be coming 4 times. Into 10 raised to minus 19 को हमें 4 times करना है. 19 का twice होगा 38, 38 का twice होगा 76. So this will be minus 76. ये हुआ हमारा numerator. Denominator में है हमारे पास 4 into 3.14 into 3.14. ये 4 का हमारा 16 हो जाएगा because it is a square. तो ये pi square भी होगा and then we will have it epsilon naught का square, that is 8.854 into 8.854 into 10 raised to minus 24. ये 12 का square का 24 हो जाएगा. Then we have n को हमने बाहर निकाल दिया है, h का रहेगा. So 6.626 into 6.626 as it is square into 10 raised to minus 34 ka square 68. Isme 3.14, 3.14 cancel ho jata hai. Also ye 1 and ye 8. So ye itna cancel out kar lo, baki ka calculate karo. Numerator hamara aayega minus 1 by n square into 59.9628 into 10 raised to ye 31 or ye 76. So that will be equal to 100 and
सेवन माइनस 107, डिनोमिनेटर इज 2 7 5 3 4.1634, 2 7 5 3 4.1634 इंटू 10 रेस 2, ये होगा हमारा 80 92 माइनस 92, दिस विल बी माइनस 1/n² इंटू 9.9628 0.0021777. ये 92 ऊपर जाएगा तो प्लस 92 होगा, 107 माइनस 92 होगा तो इट विल बी माइनस 15. सो दिस विल बी गिविंग अस ई इज इक्वल टू माइनस 1/n² इंटू 2.178 इंटू 10 रेस 2. ये तीन यहां पर आएंगे तो इट विल बी माइनस 18. Now, what we can have is E1 for n is equal to 1. We have E1 equals n equals to 1 होगा तो ये n square 1 होगा हमारा, so it will be minus 1 into 2.178 into 10 raised to minus 18. It will be 2.178 into 10 raised to minus 18 joules. Minus 2.178. Into 10 raised to minus 18 joules. That is for n is equal to 1. For n is equal to 2, E2 will be equal to minus 1/2², that is 4. 2.178 into 10 raised to minus 18, that will be 0.53695. 0.53695 into 10 raised to minus 18 joules, or we can write it as 5.3695 into 10 raised to minus 19 joules. And this will be our minus sign. The minus yahan par continue hoga. So this is our 2.178 into 10 raised to minus 18. Or we can write it as, for simplification, यहाँ पे minus 19 है, तो comparison के लिए this is minus 21.78 into 10 raised to minus 19 joules. तो पहला जो orbit है, उसका energy है minus 21.78, second orbit का जो है, वो minus 5.369. So, जैसे बाहर निकल रहे हैं, वैसे उसका energy बढ़ रहा है. And minus sign है, तो absolute term में energy कम हो रहा है बाहर देंगे, तो दिस एनर्जी कम इसलिए होता है क्योंकि जैसे न्यूक्लियस से दूर जाएगा इलेक्ट्रॉन, उसका न्यूक्लियस की तरफ का अट्रैक्शन जो है वो कम होते जाएगा. एंड न्यूक्लियस की तरफ का अट्रैक्शन कम होगा तो इट विल बी वी विल हैव लेसर अमाउंट ऑफ एनर्जी विल बी रिक्वायर्ड टू पुल आउट दी इलेक्ट्रॉन्स. सो पुल आउट, इलेक्ट्रॉन को पुल आउट करने के लिए मैं वो कम लगेगा एनर्जी हमारा वहां पर. सो दैट दैट इज व्हाई इट इज द एनर्जी इज गेटिंग डिक्रीज. सेकंड इज कैलकुलेट द मोस्ट प्रोबेबल डिस्टेंस
एमपीडी ऑफ एन इलेक्ट्रॉन फ्रॉम द न्यूक्लियस इन ग्राउंड स्टेट नॉर्मलाइज्ड ग्राउंड स्टेट फंक्शन दैट इज नॉर्मलाइज्ड ग्राउंड स्टेट वेव फंक्शन इज गिवन एज इट इज अ हाइड्रोजन एटम सो इट विल बी ग्राउंड स्टेट में हमारा इलेक्ट्रॉन होगा वो 1s ऑर्बिटल में होगा इलेक्ट्रॉन सो इट विल बी we will be taking it as 1s orbital that is equation a wave function that we will be taking it that is psi of 1s equals minus 1 by under root pi a 0 q e to the power of minus r by a 0 So this has been given to you. What has been asked is we have to find out the probability of finding the electron at what distance we will be able to find it out. That is, we have to find out the r कितना होगा जहां पर हमारा maximum probability है electron को find out करने का. यहाँ पे calculate the most probable distance of an electron from the nucleus in the ground state for hydrogen atom. ग्राउंड स्टेट ऑफ हाइड्रोजन एटम सो हाइड्रोजन एटम में हमारे पास एक ही इलेक्ट्रॉन है ये एक इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस से कितने डिस्टेंस पर हमें मिलने का चांस सबसे ज्यादा है ये हमें वहां पे फाइंड आउट करना है ग्राउंड स्टेट में ही करना है मीन्स एक्साइटेड स्टेट के ऑर्बिटल्स को हमें नहीं जाना है सो वी हैव टू फाइंड आउट कि ये जो इलेक्ट्रॉन है ये पर्टिकुलर सपोज इफ दिस इज आवर न्यूक्लियस देन इस न्यूक्लियस के आजू बाजू में ये इलेक्ट्रॉन किस पर्टिकुलर एरिया में ये घूम रहा है सो वी हैव टू फाइंड आउट द एरिया ऑफ और द डिस्टेंस फ्रॉम दिस न्यूक्लियस कि ये पर्टिकुलर रीजन में कितना प्रोबेबिलिटी है मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी वाला जो रीजन है हमारा वो कितने डिस्टेंस पर सो दैट आर वी नीड टू फाइंड आउट कि न्यूक्लियस से ये जो डिस्टेंस है जिस डिस्टेंस पर हमारा इलेक्ट्रॉन रिसाइड कर सकता है वो फाइंड आउट करना सो फॉर दैट पर्पस वी विल फाइंड नीड टू फाइंड आउट द प्रोबेबिलिटी डेंसिटी और प्रोबेबिलिटी फैक्टर ऑफ फाइंडिंग एन इलेक्ट्रॉन इन ए पर्टिकुलर रीजन एक पर्टिकुलर रीजन में हमारे पास प्रोबेबिलिटी होना चाहिए कि कितना प्रोबेबिलिटी हमारा रहेगा उस पर्टिकुलर पार्टिकल को यहाँ पे हमारा इलेक्ट्रॉन इज ए पार्टिकल सो इलेक्ट्रॉन वहां पर होने के सबसे ज्यादा चांसेस कितने हैं कितने डिस्टेंस पर है तो उसके लिए हम फाइंड आउट करेंगे पहले प्रोबेबिलिटी सो प्रोबेबिलिटी अगर हमें मिल सकती है तो हम फाइंड आउट कर सकते हैं उसमें से कि इलेक्ट्रॉन वहां पर रहने के चांसेस कितने हैं सो इसका जो सॉल्यूशन है दैट विल नॉट बी लाइक अ प्रॉब्लम दैट वी हैव प्रीवियसली सॉल्वड इट विल बी अ डेरिवेशन टाइप और उसमें हमें आर का वैल्यू फाइंड आउट करना है कि आर कितने पर आपके को मिलता है सो फॉर दैट वी हैव क्वांटम मैकेनिकली द प्रोबेबिलिटी ऑफ फाइंडिंग An electron in a spherical shell because 1s orbital में पता है कि it is a spherical shell so in a spherical shell of thickness say a very small thickness of dr is there of thickness dr at a distance R from the nucleus is given by ये जो हमारा वो जो probability density का equation है उसको हम use करके हम यहाँ पर
कर सकते हैं। और वो प्रोबेबिलिटी डेंसिटी का इक्वेशन है रो ऑफ आर डी आर, ये हमने लास्ट सेमेस्टर में प्रोबेबिलिटी डेंसिटी फाइंड आउट करने का किया था इन व्हेन वी वर स्टडीइंग अबाउट द ब्लैक बॉडी रेडिएशन एक्सपेरिमेंट। सो द प्रोबेबिलिटी डेंसिटी रो आर ऑफ डी आर कैन बी गिवन एज 4 पाई स्क्वायर आर साई 1s ऑफ स्क्वायर डी आर। हमें ये पता है कि जो हमारा वेव फंक्शन है उसका जो सिग्निफिकेंस है, फिजिकल सिग्निफिकेंस जो है, एज सच वेव फंक्शन का कोई फिजिकल सिग्निफिकेंस नहीं होता है, लेकिन अगर उसका हम स्क्वायर करते हैं तो इट गिव्स अस द प्रोबेबिलिटी ऑफ फाइंडिंग दैट पार्टिकल इन ए पर्टिकुलर रीजन। सो ये हमारा जो रीजन है डी आर थिकनेस वाला हमारा ये स्फीयर है वो हमने लिया हुआ है यहाँ पर, और उस स्फीयर का जो एरिया होगा दैट एरिया इज 4 पाई आर स्क्वायर। हमें यूनिट एरिया में नहीं फाइंड आउट करना है, हमें उस पर्टिकुलर कंप्लीट स्फीयर में फाइंड आउट करना है कि रेडियस उस पर्टिकुलर स्फीयर में इलेक्ट्रॉन होने के चांसेस कितने हैं और मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन होने के चांसेस कहाँ पर, ये हमें फाइंड आउट करना है। मीन्स कि जो हमारा ये न्यूक्लियस है इस न्यूक्लियस के आजू बाजू में कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स हैं, ये सर्कल्स में से किस पर्टिकुलर सर्कल में सबसे ज्यादा प्रोबेबिलिटी है इलेक्ट्रॉन को फाइंड आउट करने की, ये हमें फाइंड आउट करना है। सो वेदर इट इज एट दिस R1 डिस्टेंस या ये R2 डिस्टेंस पर है या R3 डिस्टेंस पर है या फिर R4 डिस्टेंस पर हमारा प्रोबेबिलिटी सबसे ज्यादा है, ये फाइंड आउट करना है। एंड व्हाट विल बी द वैल्यू ऑफ दैट R1 R2 R3 R4 जो भी है उसका वो वैल्यू कितना होगा, ये हमें यहाँ पर फाइंड आउट करना है कि फ्रॉम न्यूक्लियस कितने डिस्टेंस पर इलेक्ट्रॉन हमारा मिल सकता है। सो फॉर दैट पर्पज वी आर टेकिंग दिस, ये जो सर्कल्स हैं स्पीयर्स हैं, ये जो स्पीयर्स हैं इसका एरिया है 4 पाई आर स्क्वायर। सो दिस विल बी गिविंग अस द एरिया ऑफ स्पीयर, दिस इज द वेव फंक्शन फॉर इलेक्ट्रॉन और फॉर द पार्टिकल, यहाँ पे हमारा इलेक्ट्रॉन है। So this will be the wave function for electron, and this is the area of the sphere in which we have to find it out the probability of the electrons. So for this, when we solve this, we get to psi of 1s है, वो हमको दिया गया है as minus 1 upon under root of pi. So this will be 4 pi r square into minus 1 upon pi is under root pi a0 cube e to the power of minus r by a0 is the square dr. So ये होगा हमारा 4 pi r square, और ये square कर रहे हैं तो माइनस का हमारा प्लस हो जाएगा, सो दैट विल बी 1 upon अंडर रूट ये निकल जाएगा, सो पाई a0 क्यूब इंटू ई टू दावर ऑफ माइनस 2 r बाय a0, इसका जो स्क्वायर होगा e टू द पावर ऑफ माइनस r बाय a0 का वो दैट विल बी माइनस e टू द पावर ऑफ माइनस 2 r बाय a0। सो दिस विल बी आवर फंक्शन, इसमें हम अभी वेरिएबल है वो हमारा r है, बाकी सारे हमारी चीजें कांस्टेंट है, r ही सिर्फ वेरिएबल है। सो ये r को हम अंदर लेते हैं और ये जो कांस्टेंट है उसको हम बाहर निकाल देते हैं, सो दैट विल बी और ये पाए हमारा कैंसिल आउट हो जाता है, सो इट विल बी 4 बाय a0 क्यूब इंटू आर स्क्वायर ई टू द पावर ऑफ माइनस 2 r बाय a0 dr। ये हमारा फंक्शन हुआ प्रोबेबिलिटी डेंसिटी फाइंड आउट करने का। नाउ फॉर एनीथिंग टू बी मैक्सिमम, मैथ्स में हमने ये पढ़ा था कि प्रोबेबिलिटी अगर हमारी मैक्सिमम लानी है then for probability to be maximum, ये हमने 8th या 9th standard में हमने ये पढ़ा था, for probability to be maximum हमारा जो first derivative है, first order derivative है d by dr of rho r equals 0 होता है। सो जो हमारा प्रोबेबिलिटी मैक्सिमम होगा
वो कब होगा कि जब हमारा फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव होगा वो जीरो होगा, तो हमारा प्रोबेबिलिटी डेंसिटी मैक्सिमम होगा। सो इफ वी सब्स्टिट्यूट दिस इन द अबव इक्वेशन वी विल गेट 4 by a0 cube into r square e to the power of minus 2r by a zero dr जो दैट इज इसका हमें p by dr करना है, that will be equal to zero because this is differentiation, we need to make it out. So इसका जब differentiation हम करेंगे तो that differentiation will be, ये जो है हमारा constant है 4 upon a0 cube, so वो हमारा इस तरफ आ जाएगा, then बाकी का ये जो है this is a function of r, so that will remain, ये dr हमारा ऐसे ही निकल जाएगा. So ये हमारा d by dr of r square e to the power of minus 2r by a zero, that should be equal to zero. ये जो है this is function of two functions, that is r square एक function है और दूसरा ये है. So this will be let this be equal to u and this be equal to v. So we have our standard method d by dr of u into v will be equal to v into du by dr plus u into dv by dr. ये मेथड को हम यहाँ पे यूज करेंगे. ये पर्टिकुलर मेथड जो है ये हमें क्वांटम में बहुत बार काम में आता है. सो ये हमारा 4 by a0 cube कांस्टेंट बाहर आएगा. सो यहाँ पे हम डेरिवेटिव निकालेंगे तो पहले v को ऐसे ही रखेंगे e टू द पावर ऑफ माइनस 2r by a0 एंड u को हम डिफरेंशिएट करेंगे डी यू बाई डी आर. सो यू को डिफरेंशिएट किया तो डी बाई डी आर ऑफ आर स्क्वायर इज 2r प्लस, अभी हम आर स्क्वायर को ऐसे ही रखेंगे और इसको डिफरेंशिएट करेंगे, दिस विल बी माइनस 2 by a0 into e to the power of minus 2r by a0 will be equal to 0. ये आता है anything e to the power of minus ax will be equal to d by dx of e to the power of ax is minus a into e to the power of minus ax. So that is what we have given it or used that particular thing here. So यहाँ पे अभी हमारे पास 4a0 cube into ये हमारा 2r है और ये r square, इसमें ये टर्म और ये टर्म दोनों में कॉमन है. सो ये टर्म हम बाहर निकाल लेंगे ऐसे कॉमन. सो बाकी बचा हुआ ये है 2r प्लस r square into minus 2 by a0. ये r square into minus 2 by a0 है एंड दैट विल बी इक्वल इनटू e टू द पावर ऑफ माइनस 2r by a0 इक्वल्स 0. ये e टू द पावर ऑफ माइनस 2r by a0 कॉमन निकाला, यहाँ पे 2r बचा, यहाँ पे माइनस 2r square by a0 बचा. तो इसमें हमारे पास तीन टर्म्स हैं, वन इज दिस, द सेकेंड इज दिस वन एंड द थर्ड वन इज दिस. तो इन तीन में से कोई तो एक हमारे पास जीरो होना चाहिए तभी ये टोटल इक्वल्स टू जीरो होगा. प्रोडक्ट हमारा जीरो तभी होगा जब कोई तो एक टर्म इसमें से जीरो होना चाहिए. तो हमारा फर्स्ट दैट इज 4 by a0 cube ये जीरो नहीं हो सकता है, दिस कैन नॉट बी इक्वल टू जीरो बिकॉज ये जीरो होगा तो ए जीरो हमारा इंफिनिटी होना चाहिए. डिनोमिनेटर में है ए जीरो, सो ए जीरो जब हमारा इंफिनाइट होगा तभी वो जीरो हो सकता है और ए जीरो हमारा इंफिनाइट नहीं हो सकता है बिकॉज ए जीरो इज अवर कॉन्स्टेंट, हमारा वो एक फाइनाइट डिस्टेंस है फ्रॉम न्यूक्लियस टू द फर्स्ट ऑर्बिट, फर्स्ट बोर ऑर्बिट का जो डिस्टेंस है दैट इज अवर ए जीरो. तो ये हमारा फाइनाइट क्वांटिटी है, ये इंफिनाइट नहीं हो सकता है. देन इस तरफ में अगर हम आते हैं तो ये भी हमारा जीरो नहीं हो सकता है बिकॉज एनीथिंग टू द पावर जो भी है ई टू द पावर ऑफ एनीथिंग विल बी जीरो ओनली व्हेन दिस पावर जो है वो हमारा इंफिनाइट होता है. ये पावर अगर हमारा इंफिनाइट होगा तभी ये हमारा जीरो होगा. पावर इंफिनाइट हुआ मीन्स
कि हमारा ये जो फंक्शन हमने लिया था ये जो हमने फंक्शन लिया था e टू द पावर ऑफ माइनस आर बाय ए जीरो, ये इन्फिनाइट हो जाएगा। ये इन्फिनाइट हुआ मीन्स साई ऑफ वन एस विल बी इन्फिनाइट, एंड वी नो दैट साई ऑफ वन एस इज अ एक्सेप्टेबल वेव फंक्शन। और हमारा एक्सेप्टेबल वेव फंक्शन का जो कंडीशन था दैट इट शुड बी फाइनाइट कंटिन्यूअस एंड सिंगल वैल्यूड, सो इट शुड बी फाइनाइट, इट कैन नॉट बी इन्फिनाइट, एंड इफ इट कैन नॉट बी इन्फिनाइट देन e टू द पावर ऑफ माइनस आर बाय ए जीरो ऑल्सो cannot be infinite. So that is one thing that it cannot be infinite. So ये भी हमारा ऊपर का जो पावर है वो इनफिनाइट नहीं हो सकता है. So this cannot be equal to zero. So this should only be equal to zero to satisfy this equation. ये इक्वेशन को सेटिस्फाई करने के लिए या ये इक्वेशन को ट्रू करने के लिए मीन्स अगर प्रोबेबिलिटी हमारा मैक्सिमम होना चाहिए तो ये जो मिडिल टर्म है ये हमारा जीरो होना चाहिए, ये जीरो होगा तभी ये हमारा मैक्सिमम होगा, दैट इज वी हैव एज 4 बाय a0 क्यूब के नॉट बी इक्वल टू जीरो एंड ई टू द पावर ऑफ माइनस 2 r बाय a0 के नॉट बी इक्वल टू जीरो प्लस 2 r माइनस 2 r² बाय a0 विल बी इक्वल टू जीरो। अगर इसको हम इस तरफ में लेके जाते हैं तो 2 r इक्वल्स 2 r² बाय a0, दिस 2 गेट्स कैंसल्ड, ये 1 r और ये आर स्क्वायर कैंसल हुआ तो यहाँ पे हमारा 1 बचा, कि a0 को इस तरफ में हम ट्रांसफर करें तो इट विल बी r विल बी इक्वल टू a0, ये हमारे पास यहाँ पे सिर्फ r बचा है तो r विल बी इक्वल टू a0, दैट इज व्हाट वी गॉट द आंसर। कि जो मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी वाला जो हमारा डिस्टेंस है न्यूक्लियस से दैट विल बी इक्वल टू फर्स्ट बोर्स ऑर्बिट। हाइड्रोजन एटम के लिए हमारा जो मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी वाला जो रीजन है इलेक्ट्रॉन फाइंड आउट करने का जहां पे सबसे ज्यादा प्रोबेबिलिटी है वो हमारा डिस्टेंस है फर्स्ट बोर ऑर्बिट का। फर्स्ट बोर ऑर्बिट जितना डिस्टेंस पे हमको मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी मिलेगी इलेक्ट्रॉन फाइंड आउट करने की। So that is how we can solve this problem. These are simpler problems, easier tasks. Just like कि हमें basics पे ध्यान देना है। यहाँ पे हमने ये क्यों सॉल्व किया या कैसे सॉल्व किया कि जो हमारा वेव फंक्शन दिया था वेव फंक्शन में हमें स्फेरिकल शेप में हमें प्रोबेबिलिटी फाइंड आउट करनी थी इसलिए हमने स्फीयर का एरिया लिया और वेव फंक्शन का स्क्वायर लिया हमने, बिकॉज दैट इज वॉट द प्रोबेबिलिटी इज, प्रोबेबिलिटी इज साई का स्क्वायर। तो हमने साई स्क्वायर लिया और उसको मल्टीप्लाई किया एरिया से कि कितने एरिया में हमें फाइंड आउट करना है, हमें पूरे स्फीयर पे फाइंड आउट करना था इसलिए पूरे स्फीयर का एरिया लिया। अगर पर्टिकुलर एक छोटे एरिया के लिए फाइंड आउट करना है तो उस एरिया का जितना है उतना ही एरिया हम वहां पर लेंगे। सो दिस इज हाउ वी कैन फाइंड आउट द प्रोबेबिलिटीज ऑफ इलेक्ट्रॉन टू अराउंड द न्यूक्लियर।